साथियों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। पहले तो मैं आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जो आप लोग मेरी वीडियो देखते हैं, पसंद करते हैं और लाइक करते हैं। आज हम फिर एक एंड्रॉयड नाकामिची ऑडियो सिस्टम के बारे में बातें करेंगे। जैसे कि आप ये नाकामिची ऑडियो सिस्टम देख रहे हैं, कस्टमर की इसमें शिकायत ये थी कि इसमें 2 चैनल बजता है, 2 चैनल नहीं बजता है। हमने इसका फेडर, बैलेंस सारी चीज़ें चेक कर ली, मगर दरअसल इसकी ऑडियो आईसी में ही प्रॉब्लम थी। इसकी ऑडियो आईसी रिप्लेस करी गई। रिप्लेस करने के बाद इसको पूरे तरीके से चेक किया गया। खैर, चेक करने के बाद ये ऑडियो सिस्टम बिल्कुल पूरे तरीके से ठीक हो गया है। और अगर आपके भी ऑडियो सिस्टम में किसी तरीके की कोई ख़राबी है, कोई दिक्कत है, तो आप दिए हुए फ़ोन नंबर पर फ़ोन करके सारी जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद आप हमारे सर्विस सेंटर आइए। हम लोगों से जो अच्छे से अच्छा हो सकता है, जो बेहतर हम कर सकते हैं, वो हम आपको रिपेयर करके देंगे। और ये हमारी पूरी कोशिश होती है कि आपको शिकायत का मौका ना मिले। धन्यवाद। ठीक है, तो उसके हिसाब से आपको एड्स आने लग जाएंगे। उसके साथ आप उसमें हो सकता है कोई Lifestyle partner Ashtra Gems and Jewels. 85 years of excellence. Celebrate every precious moment with Ashtra Gems and Jewels. In association with Badri Prasad Gopal Ji Jewellers. ये बंधन है।